उत्तर प्रदेश के वाराणसी से जुड़े कफ सिरप तस्करी मामले में अब एक नया मोड़ आ गया है और बड़ा भी। खुफिया एजेंसियों की रिपोर्ट में खुलासा हुआ कि इस मामले का मुख्य आरोपी शुभम जायसवाल काली कमाई और विदेशी नेटवर्क की मदद से अंडरवर्ल्ड के कुख्यात गिरोह के संपर्क में आया और दुबई में शरण ले चुका है। बताया जा रहा है कि आरोपी ने अपने गिरोह के साथ मिलकर बहुत बड़ा खेल रचा था। एक रिपोर्ट देखिए। कफ सिरप सिंडिकेट पर बड़ा खुलासा। सिंडिकेट से जुड़े स्लीपर सेल गिरफ्तार। स्कूल वैन से हो रही थी बड़ी तस्करी। ड्रग विभाग ने किया चौंकाने वाला खुलासा। देश में चर्चित नशे के कफ सिरप मामले में वाराणसी की एसआईटी टीम ने बड़ा खुलासा किया है। दवा के नाम पर जो जहर बेचा जा रहा था उसे लेकर अब चौंकाने वाला सच सामने आया है। जांच के दौरान एसआईटी को कई अहम साक्ष्य मिले हैं। इसी क्रम में वाराणसी कमिश्नरेट पुलिस ने कफ सिरप सिंडिकेट से जुड़े फर्जी फर्म के 2 संचालकों को गिरफ्तार किया है। सिंडिकेट के इन 2 मेंबर विशाल जायसवाल और बादल आर्या ने पुलिस और मीडिया के सामने कई चौंकाने वाले खुलासे करते हुए सिंडिकेट की ओर से कैसे कफ सिरप की तस्करी की जाती थी इसकी पूरी दास्तान बताई। पुलिस का दावा है कि विशाल जायसवाल और बादल आर्या के फर्म के नाम पर करीब 5 लाख से अधिक कफ सिरप की शीशी की तस्करी कर 7 करोड़ रुपए का कारोबार किया गया। सूत्रों के अनुसार मामले में यह भी सामने आया कि विशाल जायसवाल और बादल आर्या सिंडिकेट में एक स्लीपर सेल की तरह काम करते थे, जिन्हें कफ सिरप की बिक्री और खरीद की जानकारी तो नहीं, लेकिन उनके फर्म के नाम पर की जा रही कफ सिरप की तस्करी से अर्जित पैसे का एक हिस्सा इनको सिंडिकेट मेंबर के द्वारा दिया जाता था। कितने दिनों से काम चल रहा था ये करीबन 1.25 साल से। 1.25 साल से। 6 महीने पहले पता चला। 9 महीने कहाँ थे भैया तुम? 9 महीने तक कभी हमारे पास माल आया ना वो हुआ तो हम क्या जानेंगे। अरे अकाउंट में ट्रांसफर होता था ना, अकाउंट में तुम्हारे पास पैसा आता था ना। पैसा क्या क्या दे रहा था? जब बिल काटता था वो बिल बताता था कि इतना बोतल कटा है, उस हिसाब से मैं पैसा दे देता था। ये बताता था कि इतना माल बिका है, इनको बेचे हैं और उसी का। वाराणसी पुलिस कमिश्नरेट के काशी जोन के डीसीपी गौरव बंसवाल ने बताया कि गिरफ्तार हुआ विशाल जायसवाल ग्रेजुएशन की पढ़ाई कर चुका, जबकि बादल आर्या ने 12वीं तक की पढ़ाई की है। बता दी कि विशाल जायसवाल के हरिओम फार्मा को सिंडिकेट का सरगना शुभम जायसवाल ने 4,18,000 शीशी कफ सिरप बेची थी, जिसमें काल भैरव ट्रेडर्स को करीब 1,23,000 कफ सिरप बेची गई। माल हमें पता चला कि सिरप मंगाता था। तुम्हारा क्या रोल था? हमारे दुकान में कभी माल आया नहीं, ना हमने कभी बेचा है। किस हिसाब से कमीशन मिलता था? कुछ बताया था कैसे देंगे पैसा आपको? हमें महीने में 25,000 30,000 रुपए जितना भी माल बेचता था हमें दे देता था। क्यों देता था? नहीं, कैश। जो आपकी जानकारी। दोनों फर्म पर शुभम जायसवाल के शैली ट्रेडर्स से कफ सिरप बेचने गए, लेकिन वो कफ सिरप केवल दस्तावेजों में बेचे गए और कफ सिरप बनारस के फर्म पर आने के बजाय कहीं और भेजे गए। जो बिल इनके फर्म के नाम पर होता, उसके एवज में विशाल जायसवाल और बादल आर्या को 30 से 40,000 रुपए महीने शुभम जायसवाल सिंडिकेट मेंबर दिवेश जायसवाल से भिजवाता था। वाराणसी में एसआईटी के अध्यक्ष सरवण टी ने बताया कि वाराणसी में गिरफ्तार विशाल जायसवाल और बादल आर्या के फर्म कूट रचित दस्तावेज से खोले गए। आरोपियों से पूछताछ में जानकारी मिली कि दिवेश जायसवाल नामक व्यक्ति, जो गिरफ्तार हुए आरोपी विशाल जायसवाल के मामा का लड़का है, उसने ही विशाल और बादल आर्या को फर्जी दस्तावेज तैयार करवाकर लाइसेंस दिलवाने में मदद की और शुभम जायसवाल के सिंडिकेट से इनके फर्म को जोड़ा गया। फर्जी दस्तावेज के आधार पर खोले गए फर्म के लाइसेंस को लेकर भी बड़े सवाल ड्रग विभाग के अधिकारियों पर खड़े होने लगे। आरोपियों के अनुसार दिवेश जायसवाल ने सब सेटिंग किया था और लाइसेंस के लिए अप्लाई करने के बाद कुछ ड्रग विभाग के लोग आकर उनके फर्म की भी जांच की
वहीं शुभम जायसवाल को लेकर एसआईटी के अध्यक्ष ने बताया कि अभी तक की जांच में शुभम जायसवाल देश से बाहर है। जो वीडियो उसने जारी किया वो सिर्फ जांच को भ्रमित करने के लिए जारी किया गया। हालांकि जांच में उसके द्वारा कही जा रही बातों को शामिल किया जा सकता है। बता दें कि कफ सिरप मामले में वाराणसी कमिश्नरेट पुलिस के हाथ 3 आरोपी लगे हैं, जबकि लखनऊ पुलिस और सोनभद्र पुलिस ने अमित सिंह टाटा, आलोक सिंह और शुभम जायसवाल के पिता भोला प्रसाद जायसवाल को गिरफ्तार कर लिया है। गिरफ्तारी के बाद आरोपियों से पुलिस लगातार पूछताछ में जुटी है और इस पूरी सिंडिकेट के एपिसेंटर तक पहुंचने की कोशिश की जा रही है। ब्यूरो रिपोर्ट, इंडिया न्यूज। उधर रुक कर रहे हैं इस वक्त